हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फिर फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में साउंड, आपको साउंड पे क्लिक कर लेना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में मीडियम वॉल्यूम, रिंगटोन, नोटिफिकेशन वॉल्यूम, आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में। नीचे आ जाना, आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक कर लेना। ऐसे आपको बहुत सारे रिंगटोन देखने को मिलेंगे। तो आप अपने फ़ोन में जैसे कि नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार यहाँ से चेंज करना है। तो आपको जो भी रखना है आप अपने हिसाब से यहाँ से सेट कर लेंगे। तो इस प्रकार आपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन सेटिंग इनेबल करेंगे। आई होप अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।